यहाँ ये इसका हम 5-6 महीना तक काढ़ा पीते रहेंगे। मैंने एक जगह से बहुत जितना टूटा था मैं बहुत ज़्यादा करके लेके ये सारे गिलोय को मैं रख दी। आज मैं इतना का काढ़ा हर दिन पीऊँगी और ये काढ़ा कैसे बनाना है वो बताऊँगी। बिल्कुल खांसी ठीक हो जाएगा, इतना हो सब ठीक हो जाएगा। तो इसका हम कैसे कैसे बनाएंगे, पहले इसको हम धोएंगे, फिर इसको टुकड़ा में करेंगे, छोटा छोटा टुकड़ा में इसको काटेंगे। तो वो सब अभी हम दिखाने वाले हैं कि कैसे कैसे करेंगे। आज से हज़ारों साल पहले कोई भी मेडिसिन नहीं था, तब तुलसी से ही सारे बीमारी ठीक हुआ करता था। पर आज कहीं ना कहीं लोग इसको भूल रहे हैं। तुलसी को कभी ना भूले, खाली पेट में भी तुलसी का पत्ता खाएंगे तो इम्यूनिटी तो बढ़ता यहाँ है। तुलसी मैं तोड़ रही हूँ, तुलसी का पत्ता थोड़ा थोड़ा। और इस समय ये तुलसी तोड़ के इसका जो काढ़ा पिएंगे तो आपको खांसी बिल्कुल बंद होगा, इम्यूनिटी बढ़ाता है तुलसी। और यहाँ का मौसम भी आप देख रहे हैं कि थोड़ा थोड़ा बारिश हो रहा है। यहाँ मौसम ठंडा बहुत बढ़ गया है, 2 दिन से वर्षा हल्का हल्का हो रहा है। तो इसीलिए इस समय खांसी जिसको भी हो तो ये काढ़ा ज़रूर पीजिएगा। और गुड़ उसमें ज़रूर डालिएगा, गुड़ वाला ज़्यादा फ़ायदा करता है। और ज़्यादा खांसी है तो आप गौमूत्र भी 2 चम्मच पानी में लेके, 1 कप पानी में 2 चम्मच लेंगे तो उससे भी खांसी आपका ठीक होगा। तो हमने इतना पत्ता तुलसी का तोड़ लिए हैं, थोड़ा सा हम और लेंगे। जितना ज़्यादा तोड़ेंगे, जितना ज़्यादा पत्ता तोड़ेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा पत्ता हम डालते हैं। हम ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ भी लगा के रखते हैं तुलसी का। इस समय कोरोना का भी थोड़ा सा डर है, तो उस समय ये काढ़ा बहुत काम करेगा। कोरोना में भी ये काढ़ा बहुत काम करता है, इसीलिए सब लोग जो है, सब बीमारी का एक दवा है तुलसी का पत्ता। इसको जब खाते हैं तो चबा के ना खाएं, पीस के लें। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं अपने चैनल पर एक ऐसा चीज़ बताने जा रही हूँ जो सर्दी का मौसम चल रहा है तो खांसी जो होता है, सबका खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। मैं काढ़ा बनाने वाली हूँ और काढ़ा में क्या क्या लूँगी वो सब चीज़ मैं दिखाऊंगी। क्योंकि अभी सर्दी सबका मौसम चेंज होने से शरीर में इम्यूनिटी कम होता है, फिर लोग ज़्यादा बीमार हो रहे हैं। तो ये काढ़ा यदि आप हर दिन पीते हैं तो बिल्कुल बीमार नहीं पड़ेंगे। इसके लिए ही ये काढ़ा हम बताने जा रहे हैं। और ये देखिएगा कि हम कैसे तैयार करते हैं। तो ये हमारा हाथ में भी देख रहे होंगे, बहुत लोग, सभी लोग तो जानते ही हैं। और मैं आप लोग से बोलना चाहती हूँ कि सब स्वस्थ रहें, हंसते रहें, मस्त रहें। और आप चैनल जो देख रहे हैं इसका नाम है एंथोरियम पार्लर। और इसमें देखिए कि जैसे गिलोय है, गिलोय को लोग संजीवनी के नाम से भी जानते हैं। बहुत सारा बीमारी ये ठीक करता है गिलोय। तो गिलोय के लिए हम जो है इसका डाल को इस तरीक़ा से यहाँ काटे हुए हैं, इसको इस तरीक़ा से हम काटेंगे, छोटा छोटा टुकड़ा इस तरीक़ा से हम तैयार करते हैं। तो ये हमारा इतना तैयार हो गया है। अब इसको हम कैसे लेके वहाँ बनाएंगे वो भी मैं एक झलक दिखा देती हूँ। गिलास से पानी ले रहे हैं, 1 गिलास पानी हुआ, 2 गिलास पानी हुआ। इसके बाद इसमें तुलसी का पत्ता है, जिसको हमने बढ़िया से पानी में बहुत अच्छे तरीक़ा से इसको हमने धुलाई किया हुआ है। तो इस पत्ता को जो है हम यहाँ कुकर में हम बना रहे हैं। इसको बढ़िया से हमने धुलाई किया। इसके बाद हम यहाँ जो गिलोय काट के रखे हुए हैं, 1 गिलोय इसमें डालने वाले हैं। उसके बाद यहाँ हमारा दालचीनी है। उसके बाद ये आदी है, ये आदी को हम इसमें थोड़ा सा को
कूट दिए, कूट के डाल दिए। उसके बाद यहाँ लौंग है, लौंग छितरा गया है, लौंग है और ये दालचीनी है। तो दालचीनी भी इसमें हम डाल रहे हैं। एक कच्चा हल्दी है, तो कच्चा हल्दी को हम इसमें कूट लेंगे। ये कच्चा हल्दी भी कूट के, और ये जो हमारा अथी है इसमें काढ़ा में, इसको भी हम डाल रहे हैं। उसके बाद गोल मिर्च है, ये गोल मिर्च भी हम थोड़ा सा इसमें डाल रहे हैं। अब स्वाद के अनुसार बाद में हम लास्ट में गुड़ डालेंगे। जिनको गुड़ पसंद होगा उसको गुड़ डालेंगे, और जिनको नमक पसंद होगा वो सेंधा नमक है या काला नमक भी आप स्वाद के अनुसार लेंगे। तो ये काढ़ा आपका, उसके बाद ढक्कन लगाएंगे। इसके बाद हम इसमें पानी लग रहा है कि थोड़ा सा हमें और देना चाहिए कि सामान ज़्यादा हुआ। ये हम बना के रख लेंगे 2-3 दिन के लिए, इसलिए हम पानी और डाल। एक सीटी मारने के बाद इसको पूरा हम कम कर देंगे, एकदम कम कर दिए गैस का। उसके बाद हम इसको 2-3 सीटी और लगने देंगे, मतलब इसको हम 20-25 मिनट छोड़ेंगे एकदम हल्का करके। ये पूरा कम कर दिए, ये पूरा कम कर दिए और कम करेंगे। अंदर का एकदम हल्का हो गया। इस तरीक़ा से इसको कम करके अब छोड़ देंगे। ये काढ़ा में हमने नमक या गुड़ नहीं डाला, इसलिए नहीं डाला कि मेरे घर में नमकीन पसंद है कोई, लेकिन गुड़ ज़्यादा काम करता है। गुड़ डाल के भी बनाते हैं तो खांसी में बहुत काम करता है। तो और इसको सीटी मैंने लगाई थी कुकर में छोड़ने के बाद, कम करके 6-7 सीटी मतलब छोड़ दिया आराम से। जब 6-7 सीटी लगा, बहुत टाइम तक कम करके छोड़ दिया, जो इसका जितना बढ़िया से हो गया। और इसको मैंने बोतल में रख करके, अभी एक बोतल में रखा और उसको फ्रीज में मैंने रख दिया, फ्रीज में डाल दी। और उससे जब हमको पीना होगा, जब पीना पड़ता है तो मैं थोड़ा सा निकाल के उसमें से गर्म कर लेते हैं, तब हम पी लेते हैं। दिन में हम लोग जब खांसी रहता है तो 2-3 बार हम लोग पीते हैं, सुबह, फिर 2 बजे, फिर रात में, 3 टाइम उसको पीते हैं। तो अभी यहाँ पे 2 है, तो हम एक को गुड़, जिनको खांसी है उनको मैं गुड़ वाला दे रही हूँ। जिनको ज़्यादा खांसी है वो गुड़ वाला बहुत काम करेगा, गुड़ वाला ही उनको लेना है, खांसी वाला को। अच्छा, मैं थोड़ा सा नमक पसंद करती हूँ, तो एक में हमने नमक डाला। हम नमक को थोड़ा सा हिला दिए, इसी चम्मच के साइड से इसको ही मिला देंगे। तो ये बन गया काढ़ा। और ठंडा है, ठंडा में गर्मा गर्म काढ़ा का आनंद जो है, हम तो एक लेंगे और पी के बताएंगे कि इसका टेस्ट कैसा है। मैं पीती हूँ, बहुत बढ़िया। खांसी एक ही बार में ठीक हो जाएगा। हाँ हाँ।